बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करती हूँ आप अल्लाह के फजल करम से सब खैरियत से होंगे। मैं आपको वेलकम करती हूँ देसी फूड विद सैम्स किचन में। व्यूअर्स, अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो इससे हमारी हौसला अफजाई होगी। तो वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलिएगा। व्यूअर्स, आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो है मज़ेदार से चिकन मैकरोनी। तो इसे सीखने के लिए मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो चले चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। व्यूअर्स, इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक कढ़ाई में ऑयल ले लिया था। ऑयल लिया हमने हाफ कप, उसे कढ़ाई में डालकर उसे गर्म होने देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज हमने लिया एक बड़े साइज़ का, उसे हमने बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लिया था। अब हम इसे हल्का सा सौते करेंगे, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना। उसके बाद हमने चिकन लिया है। चिकन हमने हाफ़ केजी लिया है, बोनलेस। उससे मैंने बिल्कुल छोटे छोटे क्यूब्स में काट लिया था। आप चाहें तो लॉन्ग स्ट्रिप्स में भी काट सकते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। उसे थोड़ा सा फ्राई करेंगे। उसके बाद इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। लहसुन अदरक का पेस्ट हमने डाला है 2 खाने के चम्मच। उसके बाद इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे इन तमाम चीज़ों को। 2 से 3 मिनट फ्राई करने के बाद जब इसका कलर चेंज होने लगे तो अब हम इसमें ऐड करेंगे ग्रीन चिल्ली 2 से 3 अदद बारीक कटी हुई, 1 टमाटर मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ, वो भी डाल के उसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे हस्बे ज़रूरत। ब्लैक पेपर डालेंगे 1 टीस्पून, वाइट पेपर डालेंगे हाफ़ टी स्पून। उसके बाद हम डालेंगे सोया सॉस 2 से 3 खाने के चम्मच, चिल्ली सॉस 2 से 3 खाने के चम्मच। उसके बाद आप 1 टीस्पून इसमें चिकन पाउडर डाल दें और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। 2 से 3 मिनट पकाने के बाद मैं एक शिमला मिर्च डालूंगी क्यूब्स में कटी छोटी छोटी। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ना डालें। और अब मैं इसमें 2 चम्मच मायोनीज़ डालूंगी और 2 चम्मच केचप डालूंगी किसी भी अच्छे ब्रांड की। और आप चाहें तो चिल्ली गार्लिक सॉस भी डाल सकते हैं। मैंने एक नॉर्मल केचप डाली है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और मैंने एक पैकेट मैक्रोनी का एल्बो मैक्रोनी बॉईल करके रखी थी, उसको नमक के साथ बॉईल किया था। उसके बाद उसमें पानी डाल के 2 खाने के चम्मच ऑयल डाल दिया था ताकि वो चिपके ना। अब देखिए मैं इसमें ऐड करके इसे हम मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। व्यूअर्स, मैक्रोनी को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि मसाला वगैरह जो है वो मैक्रोनी पे भी कोट हो जाए और मैक्रोनी अच्छी तरह से गर्म हो जाए, क्योंकि पहले बॉईल करके ठंडा पानी डाला था मैंने। तो अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे और हमारी चिकन मैक्रोनी बिल्कुल तैयार है। और अब हम इसे कर लेंगे डिश आउट। व्यूअर्स, मज़ेदार से चिकन मैक्रोनी विद शिमला मिर्च बिल्कुल तैयार है। और अब हम इसे डिश आउट कर लिया है हमने इसे। आप इसे केचप के साथ, मायोनीज़ के साथ, किसी चीज़ के साथ भी सर्व कर सकते हैं। वैसे तो मैंने सब कुछ अंदर डाला था, बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। व्यूअर्स, मज़ेदार से चिकन मैक्रोनी जो है वो आप अपने बच्चों के लिए बनाएं, अपने घर वालों के लिए बनाएं, अपनी दावतों में भी बनाएं। आप इसे एज अ स्टार्टर सर्व कर सकते हैं। और हमारी मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके साथ ही बेल आइकन के बटन को दबा लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और आज की टिप ये है कि मैक्रोनी बॉईल करें, बहुत ज़्यादा बॉईल ना करें। और उसके बाद आप बॉईल करने के बाद इस पर ठंडा पानी डाल के 2 चम्मच ऑयल ज़रूर डाल दें ताकि वो चिपके ना। व्यूअर्स, ये थी हमारी आज की रेसिपी। हम फिर हाजिर होंगे इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। हमें दीजिए इजाज़त, हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।